हेलो दोस्तों, आज हमारे फार्म पे डिलीवरी होने वाली है। ये हमारी सेकेंड टाइम की फीमेल है। देखिए, इसमें निप्पल में दूध भी आ चुकी है। आप देख सकते हैं, सारे निप्पल में दूध आ चुकी हैं। अभी कुछ ही टाइम में बाद डिलीवरी हो जाएगी। उसके बाद दिखाता हूँ कि ये कितने बच्चे दिए। थैंक यू।